भाई आज मैंने 1 रुपए की माचिस से बहुत भयंकर पटाखा बना दिया। तो दिवाली आने वाली है और इस मोटे को पटाखों से इतना डर लगता है कि ये दिन भर इधर उधर छुपा रहता है। अगर तूने आज पटाखा फोड़ा तो तू बचेगा नहीं। साले हाथी जैसा बड़ा हो गया है तब भी एक छोटे से पटाखे से डरता है। एक काम करता हूँ, इसके लिए छोटा सा माचिस पटाखा बनाता हूँ जिससे ये डरेगा भी नहीं। और ये पटाखा सिर्फ एक माचिस से ही बन जाएगा, जिसके लिए माचिस को दोनों साइड से काट लेना है और फिर इसमें 4 माचिस की तीलियों को लगा के ऐसे बंद कर दो और ऊपर से बहुत टाइट टाइट एक धागा बांध दो और ये लो बन गया अपना माचिस वाला पटाखा। बाकी इसको हथौड़े से फोड़ने पर आवाज तो बहुत तेज आई। ये तो बहुत अच्छा